Your costing syllabus is divided into two portions. First is costing and the second is QT. QT is quantitative aptitude, or we generally call it as OR. Earlier in the final old course, it was named as OR. New course mein it has changed to QT. Only the name has been changed. But even now, many professors, they call it as OR only. The syllabus is just the same, only the name has been changed from QT to OR. Sorry, OR to QT. Now, costing mein, this portion shall cover up minimum of 70 marks of yours. Minimum of 70. And this QT shall be of minimum 30 marks. Why minimum? Because you also have an option. Around 16 marks ke aapko options aate hain. So your paper is not just of 100 marks. It is effectively of 116 marks. So agar hum dekhe na, effectively this goes till 70 to 80 marks and this goes till 30 to 40 marks. Uske beech mein kitna bhi aa sakta hai. But minimum itna to aata hi hai. QT is comparatively very, very easy. It's very much step based. Instead of many technicalities, jo steps diye, you just have to follow those steps. So if you know the steps, you'll be able to solve the question. So it's more scoring. So for those who just have their attempt, I'll just suggest you that pay more focus on QT. It will give you more marks. Costing has all the technicalities in it. If we see the topics, so costing will have marginal costing, standard costing, costing in service sector, pricing decisions, transfer pricing, recent developments mein you will have JIT, you will have life cycle costing, value chain analysis, activity based costing, and so many like this. TQM, which I guess you all must have heard in your SM. IPCC mein what you have studied in your strategic management. So you have studied JIT, life cycle costing, maybe value chain analysis also. This TQM, all these you have read already over there. Some more small topics are covered in this. Then QT mein you will have transportation, assignment, network analysis, simulation, linear programming problems, learning curve. All these are your topics for QT. So we'll just understand some, you know, just I'll give you a small briefing or small understanding of all these subjects first. The first topic, marginal costing. You all have read marginal costing. Kya hota hai marginal costing? How can you define it? Variable cost, fixed cost. You study marginal costing by distinguishing the cost between variable and fixed. Correct. Marginal cost ka matlab hota hai cost to produce one additional unit of output. Any cost incurred to produce one additional unit of output. That we call it as marginal cost. Ye aapne CPT mein bhi padha hua hai. In CPT economics, you are having the definition of marginal cost. So marginal cost is the cost incurred to produce one additional unit of output. Ek additional unit jab hum banate hain, to hume fixed cost to aur nahi lagta na. Wo to already lag raha hai. If I am producing 100 units, I am already incurring the fixed cost. Agar main 101 unit banau, to main extra kya incur karungi?
only the variable portion. Fixed will be the same. What I was incurring earlier, अभी भी मैं वही incur कर रही हूँ. It's not for that one extra unit. For the one extra unit which I am producing, I'll be incurring only the variable cost. So that is why we generally call marginal cost as variable cost. And marginal costing is the study of cost as fixed and variable. When we discriminate cost as fixed and variable, हम divide कर लेते हैं कौन सा cost fixed, कौन सा cost variable. And fixed cost we generally consider they are not relevant for our decision making. Why they are not relevant? क्योंकि ये तो हम पहले ही incur कर रहे थे. So now if I have to take the decision, should I produce one more unit? The fixed cost will not matter generally. Unless and until there is a change in fixed cost, it won't matter. Generally, there is no change in fixed cost. It remains fixed only. Okay? Variable cost is the one that will change with that additional unit of output. So, whenever we have to decide upon that should we produce one extra unit of output, we always have to consider that variable cost. Variable cost, agar mera 10 rupees hai, and I'll be having a selling price of 12 rupees, then it's good for me. I should produce the extra unit. Otherwise, agar aisa hai, variable cost bhi 10 rupees hai, selling price is 9 rupees, then I should not go for it. So my decision would be based upon variable cost or the marginal cost. Such kind of decision making is covered in marginal costing, where we first distinguish the cost between fixed and variable. There will be some common cost like semi-variable cost which we say. So first we'll have to classify the semi-variable into fixed kitna, variable kitna. We'll have to classify them in fixed and variable proportions, and then accordingly we'll have to take the decisions. Then comes, one more is there, budgetary control. Budgetary control again you have already read. Padha hai na? Budgetary control mein we make budgets, we make flexible budgets, we make functional budget. Functional budgets mein we have many budgets. Sales budget, production budget, material budget, labor budget, overhead budget, cash budget. Har ek function ka ek alag alag se hum budget bana sakte hain. Ye budget banane ko hi bolte hain hum budgetary control. Kyun banaye jate hain budgets? It's to plan for the future. Har ek department, har ek organization, aapke ghar se leke pure India ke government tak, everywhere budgets are prepared. Your mom also prepares the budget for the home for every month. If she knows ki the session will be starting, your educational, your academic session, June, July se start ho raha hai, so she has to deposit fees for that. So she'll start saving from last 4 months. Agar unko ye malum hota hai ki aapko ek bulk mein fees deposit karna hai June mein, to last 3-4 months se she'll start saving some amount. Aisa nahi hoga ki achanak se she'll say in June to your father that get that much salary. Salary to fix hi hai na, to aapko saving thoda thoda karke hi karna padega. अदरवाइज अगर बजट नहीं किया पहले से उन्होंने प्लानिंग नहीं की सो इन जून योर होम विल फेस प्रॉब्लम्स. सो हमारे घर में भी हमारी मम्मीज बजट बनाती हैं. जब घर में कोई शादी होती है साल भर पहले से तैयारियां शुरू हो जाती हैं, साल भर पहले से सेविंग शुरू हो जाती है. कोई खर्चा नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, बेटी की शादी है, बेटे की शादी है, सो देयर द एक्सपेंसिस विल बी नीडेड, सो दे स्टार्ट सेविंग. सारे एक्सपेंसिस अपने रोक दिए जाते हैं. करेक्ट? So that is just planning for future. ताकि future में crisis ना आए, हम अभी से ही उसकी तैयारी कर लेते हैं. Similarly, our Indian government, our home, जो हमारी home ministry है, हमारी mothers, when they prepare budget, it is on a small scale. बहुत छोटे level पे वो budgeting की जाती है. Similarly, budgets बड़े scale पे भी किए जाते हैं. हमारी country की government, किसी भी country की government भी budget बनाती है. आपको पता होगा फ़रवरी एंड में बजट्स आते हैं, 28th ऑफ फ़रवरी को. पहले रेल बजट आता है अराउंड 25-26 को, देन 28th को वी हैव द फाइनेंस बजट. सो देयर द एंटायर प्लानिंग ऑफ द नेक्स्ट ईयर इज बीइंग डन. टैक्सेस वगैरह में जो भी चेंज होता है, टैक्सेस आर वाई सो रेलिवेंट पोर्शन ऑफ बजट्स, क्योंकि टैक्सेस आर द रेवेन्यू सोर्स ऑफ अर्निंग फॉर द गवर्नमेंट. तो दे आर अ मेन पार्ट ऑफ दोज बजट्स. उनको प्लान करके ही गवर्नमेंट अपने एक्सपेंसेस को प्लान कर सकती है. कितना इनकम होगा उसके अकॉर्डिंगली एक्सपेंसेस प्लान किए जा सकते हैं. सो बजट्स आर नीडेड एट माइक्रो लेवल एज वेल एज एट मैक्रो लेवल.
तो जैसे इनके बीच में हम हमारी सारे ऑर्गेनाइजेशंस, छोटी छोटी कंपनीज, बड़ी बड़ी कंपनीज, जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन सभी को ही बजट की जरूरत पड़ती है। जब हमारे घर में ही जरूरत पड़ जाती है तो डेफिनेटली उनको तो जरूरत पड़ेगी। अगर कोई भी नया कॉन्ट्रैक्ट उन्हें मिलने वाला है, उन्हें लगता है कि इसमें हमें एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा, सो दे विल हैव टू प्लान देयर फंडिंग अकॉर्डिंगली। कैसे पैसा लेकर आएंगे, क्या करेंगे, ये सब उन्हें पहले से ही प्लान करना पड़ता है। सो बजट्स आर अगेन एन इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट इज स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। हाउ मेनी ऑफ यू लव स्टैंडर्ड कॉस्टिंग और लाइक स्टैंडर्ड कॉस्टिंग इफ नॉट लव? नोबडी। हाउ मेनी ऑफ यू फील कंफर्टेबल इन स्टैंडर्ड कॉस्टिंग? नोबडी। ओके, सो स्टैंडर्ड कॉस्टिंग आपने जो आईपीसीसी में पढ़ा था, दैट वॉज लाइक वेरी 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 ईजी। इट वॉज टोटली फॉर्मूला बेस्ड। अगर फॉर्मूले आपको याद हो गए ना, तो आपका पूरा का पूरा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग हो जाता था। एट सी ए फाइनल लेवल दिस स्टैंडर्ड कॉस्टिंग द फॉर्मूले एंड ऑल विल बी द सेम, द कॉन्सेप्ट विल बी द सेम। द ओनली थिंग इज नाउ केवल फॉर्मूला याद होने से कुछ भी नहीं होगा। जो ट्रिकी पार्ट होता है क्वेश्चन में, दैट इज टू आइडेंटिफाई द फिगर्स। वॉट इज स्टैंडर्ड, वॉट इज एक्चुअल, वॉट इज बजट, कहां पर हमें कितना स्टैंडर्ड लेना है, दैट इज द मेन पॉइंट। स्टैंडर्ड क्वांटिटी क्या, स्टैंडर्ड आज क्या, क्वेश्चन में इतने सारे फिगर्स दिए हैं, उनमें से कैसे हम आइडेंटिफाई करें कौन सा हमें यूज करना है फॉर कैलकुलेशन ऑफ वेरियंसेस। सो माय मेन कोर एरिया इज स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। द बेस्ट थिंग आई कैन टीच इज स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। द यू नो सिंपलेस्ट विच आई कैन मेक इज स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। सो मे बी वील एंजॉय स्टैंडर्ड कॉस्टिंग लेटर ऑन। Standard costing at this level will be divided into two parts. One will be your variance analysis and the other will be reconciliation. Variance analysis wala portion bahut had tak aap logon ne padha hua hai. Sirf kuch naye variances hai which were not relevant for you at IPCC level. You'll read them now. Yield variance, mixed variance wagera. था सिलेबस में आईपीसीसी में भी, बट एग्जाम में नहीं पूछते थे, सो जनरली वी स्किप ऑन, बट यहां पर इवन दैट विल बी रेलिवेंट। ओके, देन रिकंसिलेशन बिटवीन अवर स्टैंडर्ड प्रॉफिट एंड अवर एक्चुअल प्रॉफिट। हम वेरियंस को एनालाइज करेंगे, गलतियां कहां कहां हुई हैं, किसकी वजह से हमारा प्रॉफिट कम आया है, कितना कम आया है, कितना पोर्शन हम मटीरियल को देंगे, कितना लेबर की वजह से, कितना ओवरहेड की वजह से। व्हाई आर वी डूइंग ऑल दिस? To make the particular departments accountable. किस डिपार्टमेंट ने कितनी गलती करी है वो हमें पता होना चाहिए। सिर्फ ये पता कर लिया कि भाई हमने हमारे बजट के हिसाब से तो 1,00,000 का प्रॉफिट होना था जबकि हुआ सिर्फ 50,000, सिर्फ ये पता करने से और ये सोच के बैठ जाने से कि हमने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, काम नहीं चलेगा। आपको ये देखना पड़ेगा कि आपके कौन से डिपार्टमेंट ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया। Whether it is your production department, whether it is your purchase department, your recruitment department, your overheads or whatever, किस department में flaw होने की वजह से आपकी गड़बड़ हुई है वो आपको पता करना बहुत जरूरी है, तभी तो आप आगे उसके corrective steps ले पाओगे। Otherwise, हमारे sales department, marketing department ने तो बिल्कुल properly काम किया, हमने जो जो बोला था, जितना selling price रखना था, जो भी था, उन्होंने वो सब कुछ किया। उनके हिसाब से तो डिमांड और थी, अगर आप प्रोडक्शन प्रॉपर करते तो डिमांड और ज्यादा फुलफिल की जा सकती थी, लेकिन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने प्रॉपरली प्रोड्यूस नहीं किया, यूनिट्स प्रोड्यूस नहीं किए, गलती प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से हुई। उन्होंने प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ा दिया, उन्होंने वेस्टेजेस इतने ज्यादा किए कि हम अपनी कैपेसिटी को प्रॉपरली यूटिलाइज ही नहीं कर पाए। अब मैंने देखा कि मेरा प्रॉफिट कम आया और मैं जाके मार्केटिंग डिपार्टमेंट को बोल रही हूं कि आपने ठीक से परफॉर्म नहीं किया, या मैं उसके जो भी है मैनेजर्स वगैरह उनको आई फायर आउट कि सेल्स कम हुई है या हमारे प्रॉफिट्स कम हुए हैं, सो आप ही सेल्स देखते हो, यू आर रिस्पॉन्सिबल, आई एम फायरिंग यू। वो तो जेन्युइन आदमी था, ही वॉज वर्किंग इफेक्टिवली, मैंने उसी को फायर कर दिया। गलती थी प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की, तो मुझे एक्चुअली उससे डील करना चाहिए था। सो इट्स वेरी नेसेसरी कि मुझे ये पता हो कि मेरा कौन सा डिपार्टमेंट किस चीज के लिए कितना रिस्पॉन्सिबल है, so that I can take corrective measures. किसको कितना tight करना है वो मुझे पता हो, that is what we will learn in standard costing. इसीलिए हमारे इतने सारे variances होते हैं,
प्राइस वेरियंस, क्वांटिटी वेरियंस, मिक्स वेरियंस, ये सब अलग अलग क्यों होते हैं? प्राइस वेरियंस है तो हमें परचेज डिपार्टमेंट के पास जाना चाहिए, वो मटेरियल खरीदता है। अगर प्राइस की वजह से गड़बड़ हुई है तो मतलब परचेज डिपार्टमेंट ने महंगा मटेरियल खरीद लिया। अगर क्वांटिटी वेरियंस है मतलब क्वांटिटी में गड़बड़ हुई है, कंजम्पशन में गड़बड़ हुई है, तो हमें प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के पास जाना चाहिए, उनको डांट लगानी चाहिए कि आपने वेस्टेजेस ज्यादा किए, जितना होना चाहिए था उससे ज्यादा आपने कंज्यूम करा है। सो दैट इज द रीजन टू allocate the responsibilities of the departments, we have so many different kinds of variances. ये एक portion हो गया हमारा standard costing का, variance analysis. Second portion will be, हम reconcile करेंगे कि हमने जितना profit सोचा था कितना होगा और actually कितना हुआ, कहाँ कहाँ से differences आए. So differences all we have calculated in variance analysis only. हम difference calculate कर चुके हैं, मटेरियल क्वांटिटी की वजह से इतना डिफरेंस, प्राइस की वजह से इतना, लेबर रेट की वजह से इतना, ऑल दीज डिफरेंसेस वी हैव कैलकुलेटेड। नाउ यू जस्ट हैव टू रिकनसाइल, जस्ट एड लेस करके हमें रिकनसिलेशन बनाना है। सो दिस इज कंपेरेटिवली अ वेरी इजी पोर्शन, अगर ये प्रॉपरली आपका हो जाए तो। नेक्स्ट टॉपिक इज कॉस्टिंग इन सर्विस सेक्टर। ऑपरेटिंग कॉस्टिंग याद है आप लोगों को? ऑपरेटिंग कॉस्टिंग क्या होता था? सर्विस सेक्टर की कॉस्टिंग वही होता था ना। सर्विस सेक्टर के लिए हम प्रोसेस कॉस्टिंग, जॉइंट प्रोडक्ट, बाय प्रोडक्ट कॉस्टिंग एंड द डिफरेंट कॉस्टिंग वट एवर यू हैव रेड, कुछ भी हम यूज नहीं कर सकते। जॉब बैच कॉस्टिंग ये सब कुछ यूज नहीं होती है। वी हैव अ टोटली स्पेशल एरिया ऑफ कॉस्टिंग विच इज ऑपरेटिंग कॉस्टिंग। इट्स एप्लीकेबल ओनली ऑन सर्विस सेक्टर। कॉस्ट पर पैसेंजर किलोमीटर, पर टन किलोमीटर, ये सब कुछ आपने निकाला हुआ है। This was for service industry. ये भी वही चीज है, costing in service sector. सिर्फ नाम बदल दिया है, बाकी the data is the same. Then pricing decision. Even आपने pricing decisions भी कई बार लिए हैं in IPCC. You have many times calculated selling prices. सिर्फ cost ही find नहीं करते, उसमें margin add करके selling price निकाल के देते हो, correct? यहां पर भी हमें prices find करने होंगे। Questions will be more technical, not at that level. आपको कई options दिए जाएंगे, उसमें से you will have to choose which is better. आप कौन सा price recommend करोगे? अगर ये price रखते हो तो demand इतनी, ये price रखते हो तो demand इतनी, like that you will have many choices. उसमें से then you will have to find which choice is the best, which will give you the maximum profit. That particular selling price will decide. So pricing decision will be mainly to decide the selling prices of our products. नेक्स्ट ट्रांसफर प्राइसिंग, दिस इज समथिंग न्यू, ये अभी तक आपने नहीं पढ़ा है। किसी ने टैक्स पढ़ा है क्या फॉर फाइनल? नहीं ना, सो नोबडी शुड बी नोइंग द मीनिंग ऑफ ट्रांसफर प्राइसिंग, ओके। बट डिपार्टमेंटल अकाउंटिंग आप लोगों ने पढ़ी हुई है। डिपार्टमेंटल अकाउंटिंग में आप क्या पढ़ते थे? एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में जब गुड्स ट्रांसफर होते हैं, सो वी प्रोवाइड सम लोडिंग, कुछ हम लोडिंग एड करके गुड्स को ट्रांसफर करते हैं, करेक्ट? इनवॉइस प्राइस इज डिफरेंट देन द कॉस्ट प्राइस, ये पढ़ा हुआ है आपने डिपार्टमेंटल में। दिस इज लाइक दैट ओनली। डिपार्टमेंटल में हम अकाउंट बनाते थे, हमें दिया जाता था कितना लोडिंग एड करके हमने भेजा है, कितने इनवॉइस प्राइस पे हमने गुड्स को ट्रांसफर किया है। ओवर या इन ट्रांसफर प्राइसिंग और इन कॉस्टिंग, यहां पर आपको वो फिगर निकालना पड़ेगा, किस फिगर पे आप ट्रांसफर करोगे। यू आर नॉट आस्क्ड टू मेक अकाउंट्स और एनीथिंग, आपको सिर्फ वो अमाउंट निकालना पड़ेगा कि डिपार्टमेंट ए डिपार्टमेंट बी को अगर प्रोडक्ट ट्रांसफर कर रही है तो किस वैल्यू पे ट्रांसफर करेगी। दैट इज ट्रांसफर प्राइसिंग। यू हैव टू प्राइस द ट्रांसफर्स, इंटरनल ट्रांसफर जो भी हो रहे हैं, डिपार्टमेंटल ट्रांसफर, उनको आपको प्राइस करना पड़ेगा, किस प्राइस पे हम इंटरनली ट्रांसफर करें गुड्स। देन देर आर सम रीसेंट डेवलपमेंट्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये बहुत छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं, बहुत इजी टॉपिक्स हैं, बट एग्जाम में इसका वेटेज ऑलमोस्ट 20 मार्क्स का आता ही आता है। यू ऑल नो आईसीआई फोकसेस ऑन रीसेंट थिंग्स फर्स्ट, जितना लेटेस्ट होगा उतना ही आईसीआई उसमें ज्यादा पूछेगी आपसे। ऑल्दो दीज आर नॉट रीसेंट डेवलपमेंट, मतलब ऐसा नहीं कि एक दो साल की डेवलपमेंट है, ये जो भी चीजें हैं दीज आर रनिंग फ्रॉम लास्ट पास्ट 10-15-20 ईयर्स, बट नॉट इन इंडिया। इंडिया में हम अभी तक इन चीजों को प्रॉपरली अडॉप्ट नहीं कर पाए,
दूसरे कंट्रीज में मोस्टली इन जापान ऑल दीज वर इनिशियली अडॉप्टेड. जैसे ही किसी ने ये कॉन्सेप्ट निकाला वैसे ही उन्होंने अडॉप्ट कर लिया एंड दे हैव सीन द रिजल्ट. नाउ आफ्टर सीइंग दैट फॉर 10-15 years कि इससे ऐसे ऐसे रिजल्ट आता है, नाउ वी आर स्टार्टिंग अडॉप्टिंग दीज ग्रेजुअली. सो फॉर अस दीज आर रीसेंट डेवलपमेंट. थियोरिटिकली हमने पता नहीं कितने साल से पढ़ा होगा, लेकिन प्रैक्टिकली नाउ आवर कंट्री इज स्टार्टिंग इम्प्लीमेंटिंग दीज नाउ डेज. अभी भी बहुत ज्यादा इम्प्लीमेंटेशन नहीं है इनका. इसमें आएगा आपका जेआईटी. जेआईटी आपको पता है, जस्ट इन टाइम परचेजेस. जब हमें जरूरत होती है तभी हम परचेज करते हैं. एसएम में पढ़ा हुआ है आपने. अभी भी मोस्टली इट इज थियरी. ये सारे जो टॉपिक्स है एक्सेप्ट फॉर एबीसी, इसको छोड़ के बाकी के सारे मोस्टली थियरी टॉपिक्स ही है. सो दे आर वेरी स्मॉल, ज्यादा कुछ पढ़ने का नहीं है, पर एग्जाम में इसका बहुत वेटेज आता है. मार्जिनल में आप इतना पढ़ोगे एग्जाम में वही 15-16 नंबर का ही क्वेश्चन आएगा, और क्वेश्चंस होंगे कम से कम 80-100. स्टैंडर्ड में अगेन 60-70 क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे तब जाके एक क्वेश्चन आएगा 16 मार्क्स का. सो इट्स बेटर टू फोकस ओवर हियर. बहुत छोटे छोटे दो दो तीन तीन पेज के टॉपिक्स हैं कुछ तो, और वो भी आप पढ़ चुके हो. जेआईटी अगर मैं आपको पढ़ाऊंगी तो यू विल स्टार्ट स्लीपिंग इन द क्लास, क्योंकि ऑलरेडी आप पढ़ चुके हो और उसमें ऐसा कुछ है नहीं टेक्निकल कि आप कुछ नया सीख रहे हो. इट्स ऑल थियोरी. जेआईटी क्या होता है, उसके क्या एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं. अगेन टीक्यूएम क्या होता है, उसके क्या एडवांटेजेस क्या डिसएडवांटेजेस, सब में यही चीजें पढ़नी है हमें. और सबके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस आपको अगर एक के आ गए ना तो आप सबके लिख के आ सकते हो. दे आर रिलेटेड, सब एक जैसे ही है. सो फोकस मोर ऑन दीज. जनरली वॉट हैपन्स, इनको थियोरी देखकर स्टूडेंट्स छोड़ देते हैं. थियोरी है इसमें क्या पढ़ेंगे, जाने दो क्या आएगा एग्जाम में. बट एग्जाम में आता है थियोरी, इन्हीं चैप्टर्स में से आती है. इन सब में से प्रैक्टिकली आता है मोस्टली. ओके, सो यू डू नॉट हैव टू इग्नोर दीज चैप्टर्स. इनको ज्यादा अच्छे से हमें प्रिपेयर करना है. जेआईटी, देन लाइफ साइकिल कॉस्टिंग. अगेन ये भी आप एसएम में पढ़ चुके हो. लाइफ साइकिल कॉस्टिंग, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मेच्योरिटी एंड डिक्लाइन. पढ़ा है ना, when a product is just introduced slowly uska badhta hai sales and everything. growth period mein there is a slant increase in the sales and profits. maturity mein we start earning the normal profits. we have so many competitors that we gradually start earning normal profits, and then decline mein the product goes on out of the market. then value chain analysis, how are we adding up the value of any product. कैसे कैसे प्रोडक्ट आ रहा है, फ्रॉम वेयर इट हैज स्टार्टेड अप, रॉ मटेरियल से फिनिश गुड्स में जो कन्वर्जन हुआ है, किस किस डिपार्टमेंट ने किस तरह से उसमें वैल्यू ऐड करी है. कुछ एक्टिविटीज हो सकती हैं जो वैल्यू ऐड नहीं कर रही है, उनको हटा दो, कोशिश करो कि हट जाए. कुछ होंगी जो वैल्यू ऐड कर रही हैं, उनको कोशिश करो कि सिंप्लीफाई हो जाए, सो दैट योर कॉस्ट कैन बी रिड्यूस्ड. then ABC or the activity based costing, this is something new and very interesting. it's very much related to or like overheads, not related to but it's very much like overheads jo aapne padha tha, apportionment, reapportionment, wo sare concepts yahan par aayenge aapke. so we'll start with ABC only today. hum dekhenge abhi TQM, total quality management. it says ki aap quality par zyada focus karo. you focus on rather than you know correcting the defectives, you focus on producing such output ki defectives ho hi na. ye bolta hai TQM. again ye aap SM mein pad chuke ho. total quality management ek chhota sa topic tha SM mein. iske alawa bhi aise aur bhi chhote chhote topics hain like target costing, then uniform costing, wo sab hum dekhenge. do do ghante ke topics hain, ek do ghante ke bas, and they'll give you many marks. Then is QT. QT में सबसे पहले transportation. Transportation में हम देखेंगे that we have a bus agency or a truck agency. हम goods loading agency में काम करते हैं, travel agencies में काम करते हैं, and over there we have 5 buses, or say in a school we have 5 buses and we have 5 routes. अलग अलग type की buses हैं हमारे पास और अलग अलग routes भी हैं हमारे पास 5. so which bus should be assigned to which route, kis bus ko hame kis route pe chalana chahiye, so that our costs are minimized. that is transportation.
कुछ बसेस होंगी जिनका एवरेज अच्छा होगा, कुछ होंगी जिनका एवरेज खराब होगा, कुछ की कैपेसिटी ज्यादा होगी, कुछ की कैपेसिटी कम होगी. सो बेस्ड ऑन ऑल दोज फैक्टर्स वी विल लर्न कि हम किस तरह से उनको मैच करें, वन बस वन रूट, सो दैट अवर ओवरऑल कॉस्ट इज रिड्यूस्ड, मिनिमाइज्ड. असाइनमेंट इज टू असाइन जॉब्स टू वर्कर्स और टू अवर लेबरर्स. वील हैव से फाइव वर्कर्स है हमारे पास एंड फाइव काइंड ऑफ जॉब्स है. ईच वर्कर कैन डू वन जॉब. तो वर्कर्स सारे अलग अलग एफिशिएंसी के हैं, कोई ज्यादा एफिशिएंट है, कोई कम एफिशिएंट है. जॉब्स भी सारे अलग अलग तरह के हैं, किसी में ज्यादा कॉस्ट लगेगा, ज्यादा दिन लगेंगे, किसी में कम टाइम लगेगा. सो हाउ टू असाइन जॉब्स टू ईच वर्कर, किस वर्कर से हम कौन सा काम कराएं, सो दैट वी कैन मिनिमाइज अवर कॉस्ट, कौन सा कॉम्बिनेशन विल मिनिमाइज अवर कॉस्ट, दैट विल वी विल स्टडी इन असाइनमेंट. Then network analysis, what you are saying, CPM and PERT. So network analysis mein what happens is we have certain process of activities going on for production. Aisa nahi hota ki agar hum production karna chahe to seedha last wali activity hum kar de aur production ho jaye. Ek particular sequence hota hai jo hume follow karna hi padega. Purchase order place karna padega, goods receive karne padenge, गुड्स प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को इश्यू करने पड़ेंगे फ्रॉम स्टोर्स, देन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्रोसेसिंग करेगा, देन पैकिंग की जाएगी, देन डिस्ट्रीब्यूशन होगा. दैट इज अ पर्टिकुलर सीक्वेंस विच वी हैव टू फॉलो. हर चीज हम उस सीक्वेंस में ही कर सकते हैं, उल्टा नहीं कर सकते हम, पहले पैकिंग कर दो उसके बाद में रॉ मटेरियल मंगाओ, ऐसा नहीं हो सकता ना. रॉ मटेरियल आएगा तभी प्रोसेसिंग होगी और तभी पैकिंग होगी, तभी डिस्ट्रीब्यूशन होगा. दैट सीक्वेंस ऑफ एक्टिविटीज वी हैव टू स्टडी इन नेटवर्किंग. कई बार ऐसा होता है कि एट अ टाइम हम दो या तीन एक्टिविटीज एक साथ कर सकते हैं. दो तीन एक्टिविटीज कैन बी रन साइमल्टेनियसली. जरूरी नहीं है कि सारी एक्टिविटीज एक के बाद एक ही रहे. ऐसा भी हो सकता है कि दो एक्टिविटीज एक साथ दो डिपार्टमेंट कर सकते हैं, उसके बाद कंबाइन करके हम एक अलग एक्टिविटी कर सकते हैं. से मुझे ये मार्कर बनाना है, सो इट कैन बी कि एक डिपार्टमेंट इसका ढक्कन या इसका ये जो पूरा बेस है वो बनाए और एक इसकी रिफिल बनाए. दोनों चीजें साथ साथ चल सकती है ना. उसके बाद फिर फाइनली असेंबलिंग डिपार्टमेंट इसको असेंबल करे और फिर हम इसको मार्केट करें. सो देर आर सर्टेन प्रोसेसेस विच कैन बी रन साइमल्टेनियसली. उसमें से कुछ प्रोसेस ऐसे होते हैं जो छोटे होते हैं, कुछ प्रोसेस बड़े होते हैं. कौन से प्रोसेस को कब हमें स्टार्ट करना है, कब वो एंड होगा, कैसे हम अपने लेबर को इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं. जैसे अगर इस मार्कर का एग्जाम्पल दूं मैं, तो मान लीजिए इसकी रिफिल को बनने में लगते हैं 2 दिन और जो बाकी की पूरी बॉडी है उसको बनने में लगते हैं 5 दिन. हमने स्टार्ट कर दिया दोनों साथ में बनाना, रिफिल और दिस बॉडी. रिफिल बन के तैयार हो गई 2 दिन में, बॉडी को बनने में तो अभी और 3 दिन बाकी है. तो इसका मतलब रिफिल वाला जो डिपार्टमेंट है उसके इंप्लॉइज विल बी टोटली फ्री फॉर द नेक्स्ट 3 डेज. लेकिन हमें उन्हें फिर भी कॉस्ट तो देना पड़ेगा ना, पेमेंट तो उन्हें करना पड़ेगा. सो वी आर वेस्टिंग मनी, वो टाइम हमारा वेस्ट हो रहा है ना. 3 दिन वो सिर्फ खाली बैठे हैं और हम उन्हें फिर भी पैसे दे रहे हैं. सो नेटवर्क एनालिसिस विल हेल्प अस टू अंडरस्टैंड कि आप उन लेबरर्स को किस तरह से यूटिलाइज कर सकते हो. मैक्सिमम यूटिलाइजेशन आप अपनी कैपेसिटी का किस ढंग से कर सकते हो, सो दैट यू कैन फिनिश अप योर एंटायर प्रोसेस इन अ टाइमली मैनर. व्हाट वी कैन डू इज दो दिन में आपकी रिफिल बन गई, उसके बाद रिफिल डिपार्टमेंट के लेबरर्स आर फ्री, तो ट्रांसफर देम टू दिस प्लास्टिक बॉडी डिपार्टमेंट, वो उसमें हेल्प आउट करें. 3 दिन की जगह हो सकता है 1.5 दिन में काम हो जाए, 2 दिन में काम हो जाए. पेमेंट तो हमें उन्हें करना ही है ना, उसकी वजह से हमारा 1 दिन का लेबर पेमेंट बच गया अगर उन्होंने 2 दिन में ये कंप्लीट कर दिया तो. ओके, दिस इज व्हाट वी विल लर्न इन नेटवर्क एनालिसिस, हाउ टू मैनेज थिंग्स सो दैट आवर एंटायर प्रोसेस इट फिनिशेस ऑफ एट द मिनिमम टाइम विद द मिनिमम कॉस्ट. देन सिमुलेशन पढ़ा है ना आपने,